दोबारा प्रयास करने से कभी घबराए नहीं, क्योंकि इस बार शुरुआत सुन से नहीं अनुभव से होगी। कभी भी भगवान के भरोसे मत बैठो, क्या पता वो आपके भरोसे बैठा हो। शुरुआत तो कोई भी कर लेता है, असली योद्धा वही है जो अंजाम तक संघर्ष करे। हर वक्त जीतने का जज्बा होना चाहिए, क्योंकि किस्मत बदले ना बदले पर समय जरूर बदलता है। पढ़ना कभी ना बंद करें, क्योंकि ज्ञान को कोई सीमा नहीं होती। दूसरों से ज्यादा नॉलेज ही आपको सफल बनाती है। जीवन से बड़ा कोई विद्यालय नहीं, कठिनाइयों से बढ़कर कोई परीक्षा नहीं, और समय से बड़ा कोई शिक्षक नहीं। कभी मन निराश हो तो उन लोगों को याद जरूर करना जिन्होंने तुमसे कभी न कभी कहा था कि ये तुमसे नहीं होगा। जिंदगी एक युद्ध है जिसे अपने आप के विरुद्ध लड़कर खुद से जीतना होता है। डिग्रियां तो आपकी पढ़ाई की खर्चे की रसीदें हैं, ज्ञान वही है जो आपको किरदार में झलकता है। ज्ञान से खतरनाक कोई हथियार नहीं है, इसे फुल लोड करके रखें। एक शेर कभी भी इस बात की चिंता करके अपना समय बर्बाद नहीं करता कि भेड़ें उसके बारे में क्या सोच रही है और क्या कह रही है। डूबकर मेहनत करो आज अपने सपनों के लिए, क्योंकि कल जब उभरोगे सबसे अलग ही निखरोगे। अपनी किस्मत को कभी दोष मत दीजिए, इंसान के रूप में जन्म मिला है, ये किस्मत नहीं तो और क्या है। हर कष्ट तुम्हें एक संदेश देता है, और यही संदेश तुम्हारा जीवन बदल सकता है। ढूंढोगे अगर तो ही रास्ते मिलेंगे। मंजिल की फितरत है, खुद चलकर नहीं आती। बड़ों की हमेशा इज्जत करो, क्योंकि छाप बूढ़ा पेड़ ही देता है, गमला नहीं। सिर्फ मेहनतें करने वाले अगर मेहनत भी कर लें तो अंजाम शायद कुछ और होता। मिल सके आसानी से उसे ख्वाहिश किसे है, जीत तो उसकी है जो मुकद्दर में लिखा ही नहीं है। त्याग के बिना कुछ भी पाना संभव नहीं, क्योंकि एक सांस लेने के लिए पहला सांस छोड़ना पड़ता है। 97% लोग जिंदगी में जल्दी हार मान लेते हैं, और वो उन्हीं 3% लोगों के लिए काम करते हैं जो कभी हार नहीं मानते। जब आप हार मानते हो तो बस एक बात सोचो, अगर आप नहीं करोगे तो कोई और जीत जाएगा। जीवन की सबसे महंगी चीज है आपका वर्तमान, जो एक बार चला जाए तो हम पूरी दुनिया की संपत्ति से भी उसे खरीद नहीं सकते। पानी की बूंद जब समंदर में होती है तब उसका कोई अस्तित्व नहीं होता, लेकिन जब वो बूंद पत्ते पे होती है तो मोती की तरह चमकती है। आपको भी जीवन में कुछ ऐसा मुकाम हासिल करना है जहाँ मोती की तरह चमको, क्योंकि भीड़ में पहचान दब जाती है। जिंदगी बदलनी है तो पहले खुद को बदलो। गुरु केवल आपको शिक्षा दे सकता है, उसका उपयोग कैसे करना है आप पे निर्भर है। किसी का एग्जाम्पल देने से अच्छा है तुम खुद दूसरों के लिए एग्जाम्पल बनो।